हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक। आई होप दिस वीडियो फाइंड्स यू इन अ ग्रेट मूड। फ्रेंड्स, आपको पता है टैपेट सेटिंग मोटरसाइकिल्स में क्या होता है? देयर इज समथिंग कॉल्ड एज टैपेट क्लियरेंस। टैपेट सेटिंग बोलिए, टैपेट क्लियरेंस बोलिए, हम सब ने ये सुना होगा और आई एम श्योर काफ़ी लोगों को पता भी होगा, बट फॉर दोज हु आर नॉट अवेयर दिस वीडियो इज़ फॉर देम। सो फ्रेंड्स, मैंने बहुत यूट्यूब पे वीडियो देखे हैं जहाँ पे लोग बता रहे हैं कि टैपेट सेटिंग कैसे करते हैं, राइट? देर आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ ब्लेड्स होते हैं, 0.01 mm के डिफरेंट ब्लेड्स होते हैं विद डिफरेंट थिकनेस। ओके, वो ब्लेड्स यूज़ करके यू ट्राई एंड क्रिएट ऑप्टिमम अमाउंट ऑफ क्लियरेंस। लेकिन वो टैपेट क्लियरेंस या फिर टैपेट सेटिंग क्यों करते हैं, वो होता क्या है और क्यों करते हैं, इसके ज़्यादा वीडियोज़ नहीं हैं। तो मैंने सोचा चलो आज हम बात करेंगे टैपेट सेटिंग होता क्या है और उसको क्यों करते हैं। ओके, क्या होता है और क्यों करते हैं, दैट इज़ द स्कोप ऑफ दिस वीडियो। इट इज़ ऑल्सो इक्वली इम्पॉर्टेंट दैट यू नो व्हाट एग्जैक्टली इज़ दैट टैपेट सेटिंग, राइट? वो टेक्नोलॉजी क्यों दी गई है, वो टैपेट क्लियरेंस क्यों दिया गया है, ये जानना भी बहुत इंपॉर्टेंट है, राइट? वेरी क्विकली, इफ़ यू लाइक द वीडियो डू हिट द लाइक बटन, और जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ डू कंसिडर सब्सक्राइबिंग so that you don't miss my future videos, and it will also inspire me to bring more such videos for you. Okay, let's start the video. So friends, टैपेट सेटिंग या टैपेट क्लियरेंस बोलिए, वो बेसिकली एक गैप होती है बिटवीन अ रॉकर आर्म एंड हेड ऑफ द वॉल। ओके, अभी ये वॉल क्या है और रॉकर आर्म क्या है, उसको जानने के लिए ये एक डायग्राम देखते हैं। ओके, लेट्स यूज दिस डायग्राम टू अंडरस्टैंड हाउ दिस वर्क्स और ये होता क्या है। ओके, ये बड़ी अच्छी बात कही है। सो फ्रेंड्स, ये है मोटरसाइकिल की इंजन। अभी आप देख सकते हैं दो वॉल्स, एक लेफ्ट और एक राइट, दोनों स्लाइड हो रहे हैं कंबशन चैम्बर में। ओके, लेफ्ट साइड से बेसिकली एयर और पेट्रोल का मिक्सचर आ रहा है जब वॉल खुल रहा है लेफ़्ट का, और जब राइट का वॉल खुल रहा है तो गैसेस बाहर निकल रही हैं, राइट? और ये दोनों लेफ़्ट और राइट के जो वॉल्स हैं उनको ऊपर से पुश मिल रहा है, राइट? वो पुश की वजह से वो ओपन हो रहे हैं, राइट? सो फ्रेंड्स, जैसे आपने देखा देयर आर टू वॉल्स, राइट? एक इनलेट वॉल होता है और एक आउटलेट वॉल होता है, राइट? इनलेट वॉल के थ्रू बेसिकली एयर एंड पेट्रोल का मिक्सचर आता है कंबशन चैम्बर में, राइट? स्पार्क जनरेट करता है, कंट्रोल ब्लास्ट होता है। ओके, वो 4 स्ट्रोक्स कंप्लीट होते हैं और देन देयर इज़ अ स्ट्रोक विच बेसिकली पुशेस दिस बर्न गैसेस आउट। ओके, तो ये जो 4th स्ट्रोक जब पुश करता है तो आउटलेट वॉल खुलता है। ओके, और जब एयर और पेट्रोल का मिक्सचर अंदर आता है तो इनलेट वॉल खुलता है, राइट? एयर एंड पेट्रोल मिक्सचर को ब्लास्ट करते हैं, उसको बर्न करते हैं, राइट? दैट्स हाउ द एनर्जी जनरेट्स, राइट? दैट्स हाउ पावर इज गेटिंग जनरेटेड, राइट? तो ये बिकॉज देर इज़ सो मच ऑफ हीट, एक ब्लास्ट है तो हीट होगा, राइट? तो हीट की वजह से ना देर इज़ अ थर्मल एक्सपेंशन होता है। थर्मल एक्सपेंशन की वजह से वो एक क्लियरेंस दिया जाता है बिटवीन अ रॉकर आर्म एंड द टॉप ऑफ द वॉल। ओके, वो बिकॉज अगर वो वॉल एक्सपैंड होगा, राइट, तो देर इज़ अ चांसेस कि वो रॉकर आर्म को टच कर लेगा, एंड यू नो देर इज़ ऑल्सो अ चांसेस कि वो टाइमिंग बिगड़ जाएगी, इनलेट वॉल एंड आउटलेट वॉल की ओपनिंग की टाइमिंग बिगड़ जाएगी, एंड देर आर वेरियस अदर इश्यूज़ जो हो सकते हैं। ओके, सो फ्रेंड्स, आपने देखा होगा कंक्रीट के जो रोड्स होते हैं, राइट? तो 2 कंक्रीट के जो लेन्स होती हैं उसके बीच में एक डांबर को इंग्लिश में क्या बोलते हैं, टार, राइट? टार का एक स्ट्रिप होता है, राइट? कि हीट में जब भी कंक्रीट एक्सपैंड होगा तो वो लोग गैप छोड़ते हैं और वो गैप में वो लोग टार का मोटर भर देते हैं, डांबर, जैसे हम हिंदी में डांबर बोलते हैं, राइट? तो वो भर देते हैं वो गैप में, राइट? तो अगर वो कंक्रीट एक्सपैंड होता है हीट की वजह से या वॉट एवर रीजन्स, तो दे नीड अ स्पेस, यू नो, द कंक्रीट को स्पेस चाहिए एक्सपैंड होने के लिए, राइट? तो वो गैप छोड़ देते हैं बीच में। अगर वो स्पेस नहीं देंगे तो क्रैक्स आ जाएंगे, राइट? बिकॉज देयर हैज़ टू बी सम स्पेस फॉर कंक्रीट टू एक्सपैंड एंड देन कॉन्ट्रैक्ट, यू नो, बेस्ड ऑन क्लाइमेट सिचुएशन, सो ऑन एंड सो फोर्थ। तो वैसे ही ये है, सेम एग्जैक्टली यही टैपेट सेटिंग है। That's what टैपेट clearance is. Okay, they intentionally give a gap to ensure there is an optimum amount of space available for thermal expansion. Coming to my motorcycle, which is Honda NS CB350.
उसमें मैंने एक बार भी टैपेट सेटिंग नहीं करवाया है. ओके, आई डोंट नो वेदर द टेक्नोलॉजी हैज़ इम्प्रूव्ड, यू नो, वेदर द वॉल्स आर नॉट एक्सपैंडिंग यू नो द वे दे यूज टू बी. बिकॉज मुझे याद है बुलेट, जब मेरे पास पुरानी बुलेट होती थी तो उसमें काफ़ी साउंड करता था. तो टैपेट सेटिंग्स जब बिगड़ जाती है तो टिक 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 एक आवाज़ आता है, एक नॉकिंग होती है, तो पता चल जाता है. तो मुझे याद है मुझे बुलेट में काफ़ी बार मेरे को जाके करवाना पड़ता था. इनफैक्ट मैं सीख भी गया था मैकेनिक के साथ. वो मेरा एक खास, एक कॉमन मेरा मैकेनिक था, मेरा फ्रेंड हो गया था, वो दोस्त बन गया था वो. तो उसने मुझे सिखा दिया था, तो मैं खुद ही करता था और वो रेगुलरली करना पड़ता था, क्यों पता नहीं. सो हाइनेस में मैंने अभी तक खुद कभी मैकेनिक के पास जाके या खुद मैंने कभी टैपेट सेटिंग को टच नहीं किया है. बिकॉज आई हैव नेवर फील्ड द नीड टू, बिकॉज नॉकिंग का कभी साउंड आया ही नहीं है. और बेसिकली टैपेट सेटिंग आपको रेगुलरली 3 महीने में चेक करने की ज़रूरत नहीं है. ओके, देयर इज़ नो नीड. फ्रॉम व्हाट आई नो, पहले जैसी टेक्नोलॉजी जो पहले थी उससे काफ़ी इम्प्रूवमेंट आ चुका है. ओके, बट इफ़ यू गेट दिस नॉकिंग साउंड, कुछ टिक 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 करके साउंड आता है, देन यू नीड टू बेसिकली consult a mechanic, or if you know yourself, or you can contact workshop to have your tappet setting checked. So friends, tappet clearance या tappet setting जो गैप होती है between rocker arm and top of the wall, जिसको योक भी बोलते हैं, जो गैप जैसे मैंने बताया थर्मल एक्सपेंशन के लिए गैप दिया जाता है. अगर वो गैप प्रॉपर नहीं है, क्लियरेंस प्रॉपर नहीं है, ओके, या गैप बंद हो गई है, कम हो गई है, तो उसकी वजह से ना इश्यूज़ आते हैं. जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल, या तो आपका वॉल जल्दी खुलेगा या लेट बंद होगा. इन दोनों केसेस में इश्यूज़ आएंगे, राइट. बिकॉज जैसे मैंने बताया था, कंबशन चैम्बर में एयर और पेट्रोल का मिक्सचर की ज़रूरत होती है, राइट. वो कंट्रोल ब्लास्ट क्रिएट करने के लिए एयर एंड मिक्सचर दोनों की ज़रूरत होती है. बिना एयर, दैट इज़ बिना ऑक्सीजन के पेट्रोल बर्न ही नहीं होगा. पेट्रोल इज़ यूजलेस विदाउट ऑक्सीजन, राइट. मैंने एक वीडियो भी बनाया था. वेल डन, तालियां होनी चाहिए यार. जैसे अगर पानी पे अगर बोट चलती है और अगर पानी नहीं है तो बोट का कोई मतलब ही नहीं है. वैसे पेट्रोल बिना ऑक्सीजन के उसका कोई मतलब नहीं है. तो उसी तरह जब ऑक्सीजन या एयर लीक हो जाती है, राइट, तो परफॉर्मेंस नहीं देगा. वो जो 1:14 या 1:13 का जो मिक्स होता है एयर का और पेट्रोल का, वो अगर प्रॉपर नहीं है, एयर लीक हो गई, ऑक्सीजन लीक हो गया बिकॉज ऑफ दिस वॉल्स का टाइमिंग, तो वो परफॉर्मेंस में इश्यूज़ देता है. ओके, वो परफॉर्मेंस आपका नहीं मिलेगा, आपको वो प्रॉपरली बर्न नहीं होगा. यू विल नॉट गेट दैट एनर्जी, यू विल नॉट गेट दैट पावर. ओके, यू विल नॉट गेट दैट परफॉर्मेंस. सो इसका टाइमिंग इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. दैट्स व्हाई टैपेट सेटिंग क्लियरेंस इज़ एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट. ओके फ्रेंड्स, तो मुझे बताना आपको ये वीडियो कैसा लगा. अगर ये वीडियो अच्छा था, वीडियो काम का था, इन्फॉर्मेशन यूज़फुल थी, तो प्लीज़ हिट द लाइक बटन. और जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है, डू कंसिडर सब्सक्राइबिंग सो दैट यू डोंट मिस माई फ्यूचर वीडियोज़. And as I said, it will also inspire me to bring more such videos for you. Okay? Until my next video, ride hard, ride fair.